हाँ तो चलो यार, आज की वीडियो में आपको इंडिया का टॉप 3 अंडररेटेड सुपर बाइक दिखाने वाला हूं। और हाँ यार, वादा करके कि आपकी जैसे फेवरेट बाइक आई तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। तो नंबर 3 पे है कावासाकी निंजा G900। यार ये बाइक तो छोटे से लेकर बूढ़े लोगों का ड्रीम बाइक है यार। ये बाइक का एट्रैक्टिव लुक से ज्यादा लोग तो इसका पावर पसंद करते हैं यार। ये बाइक का एग्जॉस्ट का साउंड से तो सब बाय बाय हो जाता है यार। नंबर 2 पे है डुकाटी पैनिगल V4। ये तो सुपर बाइक की रानी है जो सबकी प्रेम कहानी है। ये तो पूरा का पूरा हॉट दिखती है, इसकी एक झलक से तो आसमान के भी तारे चमक जाते हैं यार। नंबर 1 पे है कावासाकी निंजा ZX-10R। ये तो मॉन्स्टर है, मॉन्स्टर। इसे गिरी नहीं